हसमुख कोठारी, मैं भोपाल से बिलोंग करता हूँ। मेरे 2010 में स्नोरिंग की बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी। मैं ट्रेन में भी सोता था तो ऐसा नियरेस्ट वाले सो नहीं पाते थे, और उसकी वजह से मुझे गाड़ी ड्राइव करते करते भी मतलब झपकी लग जाती थी, और मतलब बहुत सी बार ऐसा लगता था कि मैं एक्सीडेंट होने के चांसेस ज़्यादा लग रहे थे। और उस बीच में मुझे 2010 से 2013 के बीच में मुझे ये शुगर और बीपी दोनों डायग्नोसिस हो गए। फिर मुझे एक बार ऐसा लगा कि मतलब इसका कुछ ना कुछ मुझे क्योर करना है, तो मैं भोपाल में एक लोकल डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद उन्हें डॉक्टर बनवीर भाटिया का रेफरेंस दे के मैं यहाँ पे 2013 में आया। मेरा फर्स्ट टाइम स्लीप स्टडी हुई, और उस स्टडी के बाद मुझे मैडम ने एक CPAP मशीन दी। वो CPAP मशीन आज 2020 तक, आज 8 ईयर्स से मैं यूज़ कर रहा हूँ। और जब से मैं यूज़ कर रहा हूँ तो मुझे मेरे लाइफ स्टाइल में बहुत चेंजेस आए हैं। मेरी नींद पूरी विदिन 6 आवर में पूरी हो जाती है, और मैं दिन में पूरा रिफ्रेश महसूस करता हूँ, और उससे मेरा BP भी नॉर्मल रहता है, और मेरा वेट भी 6-7 किलो के आसपास रिड्यूस भी हुआ है। और मैं डॉक्टर बनवीर भाटिया का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि मेरी लाइफ स्टाइल इनकी वजह से मतलब बहुत इम्प्रूव हो चुकी है। और आगे भी मैं यहाँ बीच में 2-2 साल में आता रहता हूँ कंसल्ट करने के लिए, और आज मैं दिल्ली में ही हूँ। और बहुत अच्छी मशीन है, और थैंक यू।